पिंटू और चिंटू हमेशा टॉप करते थे, स्कूल के सुपरस्टार थे। पर उस दिन स्कूल में ऐसी हॉरर एंट्री हुई जो उनकी जिंदगी बदल गई। सुबह जल्दी पिंटू और चिंटू बिना होमवर्क किए हंसते हंसते स्कूल चले गए। क्लास में एंटर करते ही उन्होंने देखा टीचर का मूड पहले से ही गुस्से से भरा था। जैसे ही उन्होंने कहा होमवर्क नहीं किया, टीचर की आंखों से लाल बिजली चमकने लगी। अचानक से पूरे क्लासरूम का दरवाजा बंद हो गया और टीचर हवा में उठ गई। उसका चेहरा बिगड़ने लगा, उसकी आवाज चुड़ैल जैसी हो गई। तुम दोनों को मैं कभी माफ नहीं करूंगी, पिंटू ने चिंटू को खींचते हुए कहा। भाग भाई, ये अब इंसान नहीं रही। दोनों स्कूल के अंदर भाग रहे थे और चुड़ैल टीचर दीवार फाड़कर उनका पीछा कर रही थी। लाइब्रेरी में छुपकर उन्होंने एक पुरानी किताब खोली जिसमें लिखा था, यह चुड़ैल एक श्रापित टीचर है। श्राप तोड़ने का एक ही तरीका था, उसका होमवर्क पूरा करना, वो भी खून से लिखकर। पिंटू ने आंखों में आंसू लेकर कहा, चिंटू या तो लिखना पड़ेगा या हम कभी घर नहीं जा पाएंगे। चिंटू ने एक लाल पेन उठाया और दोनों ने डर के मारे लिखना शुरू किया। दोनों ने एक दूसरे को गले लगाया। चैनल कार्टून फैंटेसी वर्ल्ड पर लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट